वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा यार, मेरे साथ ना पता नहीं क्या हो रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। खरगोशों को बंद करके जाता हूँ, वापस आता हूँ, पिंजरा बंद होता है, लेकिन फिर पता नहीं कहाँ से निकल जाते हैं। नंबर 1। नंबर 2, मेरा बकरा एक बीमार है। लेकिन बकरा दिखाने से पहले आपको कुछ दिखाता चलूँ। ये देखें जी, ये पता नहीं कहाँ से निकल के आ गए। एक ये है और एक ये है बैठा है, खान साहब, और एक ये बैठा है। बाकी मुझे दोस्तों इशू नहीं है, लेकिन आपको पता है कभी मार देते हैं, ठीक है। तो कवों की वजह से ना मुझे थोड़ा डर लग रहा है। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बाकी वाले अंदर है। पानी के अंदर मैंने पेनाडोल की 3 गोलियां डाली हैं, लेकिन अभी मैंने देनी है इसको सिरप, ठीक है। सिरप देनी है। ये वाला बीमार है बहुत ज़्यादा, ठीक है। वे वे चल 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 अंदर चल। दोस्तों पता नहीं इसको क्या इशू है। सुबह में चराई के लिए लेके गया हूँ, ठीक है। इसने कुछ भी नहीं खाया। इन लोगों ने थोड़ा खाया है, लेकिन उसने कुछ नहीं खाया। तो मेरे पास जो सिरप है आपको बताता चलूँ, ये आप देख लें, टिमक्योर। लेकिन ये टिमक्योर अकेली नहीं है, ठीक है। अकेली सिरप ये नहीं है, मैं ये बता दूँ आपको। इसके अंदर ब्रोफीन, इसके अंदर कैल्शियम पी, और इसके अंदर लकड़ हाजम, पत्थर हाजम और टिमक्योर खुद 4 सिरप इसके अंदर मैंने मिक्स करके रखी हुई हैं। और चाय वाले पानी के अंदर मैंने पेनाडोल की 3 गोलियां डाली हैं। 3 गोलियां बहुत कम है। आप पेनाडोल का पूरा पत्ता डाल दें। पूरा पत्ता इस 5 किलो की बाल्टी में, पता नहीं है 5 किलो की है, 4 किलो की, कितनी किलो की है, अल्लाह बेहतर जानता है। तो इसके अंदर ना आप डाल के ना फिर बकरियों को पिला दें। तो उसमें क्या होगा दोस्तों, बकरी का जो बुखार होगा ख़त्म हो जाएगा। दूसरा नज़ला ज़ुकाम वो भी ख़त्म हो जाएगा। रात को आपको पता है बारिश हुई है, मनसेरा में बहुत ज़्यादा हुई है, ठीक है। टेंट वगैरह भी देख लें, ये जो मैंने लगाए थे ये भी गए सारे। तो पेनाडोल देने का एक ही मकसद है, इसका बुखार वगैरह उतर जाए, ठीक है। अभी टिमक्योर दूंगा, मतलब इसमें कमज़ोरी हुई या इसके पेट में दर्द हुआ, बाकी कोई इशू हुआ, तो सारा इंशाल्लाह फ़ौरन ये ठीक हो जाएगा। इसको पानी पीने देते हैं। मेरे जो खरगोश हैं उनको पकड़ लूँगा, पकड़ने के बाद ना उनके आगे मैं खाना अंदर रख दूँगा, फिर वापस आके इंशाल्लाह इसको देते हैं सिरप। अब जो 3 इस तरफ हैं, ये वाले, इन तीनों को मैं पकड़ने की कोशिश पूरी करता हूँ, ठीक है। बड़ा वाला तो नहीं पकड़ने देगा, छोटे वाले को हमने पकड़ लिया, ठीक है। अब इसको ना लेके जाता हूँ पिंजरे में। ना मचा ना, हे ना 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 पुत्र ना। तू निकला कैसे है मुझे ये बता दे। मेरे ख्याल में ना यहाँ से निकला है ये तो। और इसको पता नहीं, ये देखें ये लकड़ी अंदर पता नहीं कौन डालता है यार, ये समझ नहीं आ रही। मेरे ख्याल में ये यहाँ से ही निकला है, जहाँ पे ये देख लें, यहाँ से मैंने इसको डाला है। और ये लकड़ी वगैरह अंदर नहीं थी, ठीक है। अब टोटल कितने हो गए, 2 4 6 और 4 10 होते हैं ना। तो 4 में से आप निकाल दें, एक निकाल दें, बाकी बच गए 3 खरगोश हमारे और नहीं है, उनको हम ढूंढेंगे। घास वगैरह सारा इनके आगे रखूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता ये बाहर निकले और ये अंदर ही खाएं। ये घास मैं अभी काट के लाया हूँ, ताज़ा घास, ठीक है। तो ये ताज़ा घास इनको दिया जाएगा। पानी तो रखा हुआ है इनके आगे, घास भी रख देते हैं, ठीक है। जितना इनका दिल करेगा ये खाएंगे दोस्तों, क्योंकि पूरे दिन का ये खाना है, ठीक है। मज़ीद इनको ये खाना और इनको नहीं मिलने वाला। तो ये भी हम इस तरफ रख देंगे, क्योंकि उस तरफ धूप नहीं होती, सारी छाँव होती है। लेकिन 2 4 6 और 2 8 1 9, 3 और चाहिए मुझे। तो अभी चेक करता हूँ कि बाकी 3 किस तरफ है। 2 तो यहाँ पे हैं, लेकिन एक का पता नहीं है कि एक किस तरफ गए। एक इसमें ब्लैक है और दूसरा एक वाइट है, दोनों साथ है माशाल्लाह से। ये लो जी, इसको भी मैंने पकड़ लिया, ये देखें, ठीक है। शुक्र है इतना तंग नहीं करते। तो ये वाला जो हमने पकड़ा है, इसको भी हम अंदर डालेंगे। और ये असल में ना दोस्तों बहुत भूखे हो गए थे, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि ये बाहर कैसे निकल जाते हैं। छोटी सी जगह से निकल जाते हैं, ठीक है। ये क्योंकि इसके अंदर, इनके अंदर जो एक ही रीढ़ की हड्डी होती है सीधी, ठीक है। तो ये इसलिए निकल जाते हैं आसानी से। अब ये काला वाला है, ठीक है, बड़ा है माशाल्लाह। इसको पकड़ना थोड़ा मुश्किल है दोस्तों, लेकिन हम कोशिश करेंगे। अब ये देखें यहाँ से भी, और यहाँ पे मैंने रख दिया लात, ठीक है। तो जैसे ही इसको उंगली की, अब ऐसे ही इसको पकड़ लिया हमने कान से, ये देखें, ठीक है। अब ये खान साहब करेगा थोड़ा तंग, इसको भी हमने पकड़ लिया, ठीक है। अब ये भी आ गया अंदर। टोटल हो गए जी 3 3 6 6 2 8। एक और रहता है, उसको भी पकड़ेंगे, फिर अपने बकरों का ट्रीटमेंट करते हैं। ये लो जी, एक इस तरफ है, शुक्र है ये मिल गया, ठीक है, वरना कपड़े गंदे करने पड़ेंगे। अरे माशाल्लाह, मैं बच्चा, अच्छा बाहर आए हो बच्चे, क्यों, किससे पूछ लिया? हाँ, वो पाँव नहीं मारने, पाँव नहीं मारने।
अच्छा, इनके ना पाँव के जो नाखून होते हैं दोस्तों बहुत ही तेज़ होते हैं, ठीक है। बाकी ये काटते नहीं हैं। मैं तो पहले डर जाता था कि ये काटेंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये काटते नहीं हैं, ठीक है। लेकिन इनके जो पाँव वाले नाखून हैं वो बहुत तेज़ हैं, उनसे आपने बचना है, क्योंकि वो वैसे अपनी जान बचाने के लिए करते हैं। ये देख लें, जिस तरह अभी इन्होंने देख लें नाखून मारा है ना, ये देखें, ये हल्का-फुल्का निशान आपको नज़र आ रहा है। तो ये मेरे ख़्याल में ना यहाँ से निकल जाते हैं, ठीक है। ये वाली जो जाली है, ठीक ऊपर करके इस तरह, तो इसको भी हम पक्का कर देंगे, जैसे इसको मैंने पक्का किया। तो ये मेरे ख़्याल में ना यहाँ से ही निकलते हैं, यहाँ से, तो इनको हम बंद करेंगे। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह खरगोश हमारे बिल्कुल ठीक है, हेल्दी है, एक्टिव है। बकरों की तरफ जाएंगे और बकरे चेक करेंगे कि इनको क्या इशू है, और ये बाकी ठीक हैं या नहीं है, या सिर्फ एक ही बीमार है, ये चेक करेंगे हम। पानी माशाल्लाह सारा इन्होंने पी लिए, ठीक है। तो ये वाला भी डे बाई डे वीक होता जा रहा है। दूसरे देख लें, बाल इनके खड़े हैं, इट्स मीन कि ये बीमार है, इनको बुखार है, ठीक है। अभी ये वाला जो वाइट वाला है, इसको हम थोड़ा टाइम देंगे, ठीक है। इसके पास खड़े होकर चेक करेंगे कि इसका जो पेट है इसमें दर्द तो नहीं है, ठीक है। पेट थोड़ा इसका सख्त है, ठीक है। दूसरा ये मिंगने करता है, ठीक है। पेशाब वगैरह ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन अभी ये देख लें मिंगने कर रहा है, ठीक है। तो मज़ीद मतलब ये चेक करना है कि इसको सिर्फ बुखार है या फिर इसके पेट में दर्द है। पेट में दर्द होता तो लूज़ मोशन लग जाते, लेकिन लूज़ मोशन इसको नहीं लगे हुए हैं। बाकी ये जो हमारी खुरली है, इसको भी मेरा इरादा है तोड़ने का, तोड़ के इसमें से कीले वगैरह निकाल के, मतलब अपना जो काम है मेरा वो ख़त्म करने का इरादा है। फिर ऊपर से इसको खोलने का इरादा है दोस्तों, सारी चीज़ें मतलब हटा के ना, फिर कुछ बकरियाँ उसको हम गाँव लेके जाएँगे। अब ये वाला है, सुबह सर झुका के खड़ा था, ठीक है। अभी भी इतना एक्टिव नहीं है, बाल इसके खड़े हैं। तो इसको हम देंगे ये सिरप। ये सिरप के अंदर 4 सिरप मौजूद हैं, ठीक है। बुखार वाली भी है, हाजमे वाली भी है, ताकती भी है, 4 चीज़ें। तो 4 चीज़ें इंशाल्लाह इसको भी दी जाएंगी, इसको भी दी जाएंगी, ठीक है। कोशिश करूँगा बच गई तो बाकी सबको भी दूंगा, लेकिन थोड़ी बहुत हमने अपने पास रखनी इसलिए क्योंकि ये बंदा मुझे काफ़ी ख़तरनाक लग रहा है, ठीक है। कहीं ये एक्सपायर ना हो जाए, तो लिहाजा आपके पास ना जब भी आप गोट फार्मिंग करें, सिरप का आपके पास होना लाजमी है। अब देख लें, मेरे पास यहाँ पे फार्म के अंदर हर चीज़ मौजूद है। तो ये छोटा सा जो मिनी ज़ू हमने बनाया है, इसके अंदर हर चीज़ मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। दुकान पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। आपके पास पैसा है, कम से कम भी ना 6 से 7 हज़ार रुपये की दवाई आप ला के रख दें। ज़रूरी नहीं है कि आप वंडा नहीं डालते तो आपकी बकरी का हाजमा ख़राब नहीं होगा। सम टाइम होता है, पत्ते ज़्यादा खा लेती है या फिर और कोई इशू हो जाता है, तो आपने क्या करना है, बकरी के आगे हाजमे वाला जो सिरप है वो लाजमी देना है। दूसरा, आप कोशिश करें, आजकल जो कुर्बानी के आप बकरे लाते हैं उसमें कोशिश करें अजवाइन है, उससे तवे के ऊपर भून लें, भूनने के बाद ना अपने वंडे के अंदर डाल देने। अब देख लें ये सर झुका के खड़ा है, ये बड़ी ख़तरनाक बीमारी होती है। और ये जिस तरह सर झुका के बकरी खड़ी होती है, ये बकरी को एक्सपायर भी कर सकती है। अब देख लें ये सर झुका के खड़ा है, ठीक है। बाकी जो हेल्दी है, एक्टिव हैं, वो जुगाली भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन ये ना जुगाली कर रहे हैं, ठीक है, ना हेल्दी है ना एक्टिव है। चल बच्चे, तो इसका पता नहीं क्या इशू है, ठीक है। बाकी माशाल्लाह ठीक है, काफ़ी हद तक दूसरों से अच्छा है, गोश्त के लिहाज से अच्छा है, लेकिन ये इसी तरह सुबह से खड़ा है। इसको हम देंगे, सिरप ज़्यादा देंगे। वैसे मैं 1 इंजेक्शन देता हूँ, लेकिन इसको मैं 3 इंजेक्शन भर के ना इसके मुंह में डालूँगा, क्योंकि इसके नाक से पानी आ रहा है। तो इसको रात को बहुत ज़्यादा ठंड लग गई है मेरे ख़्याल में, ठीक है। ऐसा ही है जी, इसको ठंड लगी हुई है। तो खैर हम ये सिरप देंगे, जो इशू हुआ इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा शाम तक। ये जो सिरप है दोस्तों, टिमक्योर जिसका नाम है, ठीक है। कमेंट के अंदर भी इंशाल्लाह आपको मैं इसका नाम लिख के भी भेज दूंगा, अगर जिस भाई को ज़रूरत पड़े। तो ये ऐसी सिरप है, ये अगर आप सुबह देते हैं बकरी को, तो जो सही बीमार बकरी है वो 2 दिन में ठीक हो जाती है, जो नॉर्मल बीमार है वो शाम तक ठीक हो जाती है। बाकी लकड़ हाज़म पत्थर हाज़म एक ऐसी सिरप है, बकरी के पेट में दर्द हो, सुबह आप दो, शाम तक आपको इफेक्ट नज़र आ जाएगा। पेनाडोल पानी के अंदर डाल के देनी है आपने, वैसे नहीं देनी, क्योंकि पेनाडोल वैसे बाहर उठा के फेंक देते हैं, मुंह से बाहर गिरा देते हैं। पानी के अंदर डाल के लाजमी देनी है। बाकी मौसम जैसे ही चेंज होते हैं, बकरियां बीमार लाजमी होती हैं। अब बारिश हुई है, 2 दफ़ा बारिश हुई है, इन सबको खांसी लग गई है। अब सादा पानी दोबारा इनके आगे रखा जाएगा, और इनको इंशाल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से जो बच गए, जो सेल हो गई, ठीक है, जो बच गए इंशाल्लाह गाँव शिफ्ट करेंगे। वहाँ पर ये सीन नहीं होता, वहाँ पर जितनी भी बारिश हो, बकरी चाहे बाहर है, बकरी चाहे अंदर है, कोई इशू नहीं है, कोई ख़तरे वाली बात ही नहीं। लेकिन मैंने अक्सर पहली वीडियो के अंदर भी बोला है, अब भी बोलता हूँ दोस्तों, हर चीज़
हर मौसम के लिहाज से और हर जगह के लिहाज से अच्छी लगती है। ये बकरी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह सर्दियों में सिर्फ़ 1-2 दफ़ा बीमार हुई है, वो भी मेरी गलती थी। मैंने मतलब दाने ज़्यादा डाल दिए थे। दूसरी गलती ये थी कि इसको एक दफ़ा ठंड लग गई थी। बाकी इस बकरी ने बच्चे अकेले दिए, मेरे पास नहीं था, ठीक है, कोई इशू नहीं हुआ। तो बाकी ये देख लें 2 दिन की बारिश से ना खान साहब बीमार हो गए। ये मतलब पहाड़ी इलाके के ना काम की नहीं है बकरियाँ। हाँ, अगर इस तरह की बकरा आप ले लें बड़ा ब्रीडर, ठीक है, तो बकरी जिस तरह की भी हो उसके साथ आप छोड़ दें, आगे जो बच्चे आएँगे ना वो बड़े टॉप क्लास के आएँगे, नंबर 1। नंबर 2, उन बच्चों को ठंड नहीं लगेगी, ठीक है, ना उनको नज़ला ज़ुकाम लगेगा। तो अगर आप पहले से शुरू से मतलब आप इस तरह की बकरियाँ लेके जाते हो तो ज़ाहिर-सी बात है आप जब नई जगह पे जाते हो आपका हाज़मा भी ख़राब होता है, बाकी इश्यू भी आपके साथ होते हैं। इसी तरह जानवरों के साथ भी होते हैं। तो आपने करना क्या है, बकरी ले लें किसी भी नस्ल की, तो ब्रीडर अच्छा सा ले लें और फिर उसकी ब्रीडिंग करवा दें। तो मेरा इरादा था इसको रखने का, क्योंकि ये बड़े टॉप क्लास की चीज़ है माशाल्लाह, वेट इसका ज़्यादा है, कान इसके अच्छे हैं, खूबसूरती में अच्छा है, सींग बहुत मोटे सींग है बादाम की तरह, ये देखें आप, ठीक है, बड़ी टॉप क्लास की चीज़ है ये। लेकिन अभी मैं सोच रहा हूँ यार इतना बजट नहीं है, तो लिहाजा इसको रखने से अच्छा है ना हम सस्ती बकरियाँ ले लें। सस्ती बकरी लेने के बाद ना बाद में जब इंशाल्लाह हमारा जो जेब है वो इजाज़त देगा तो हम एक ब्रीडर ले लेंगे, तो अगले साल एक ब्रीडर लेके उससे फिर हम आगे नस्ल फैला देंगे। अब ये देखें, ये सर झुका के खड़ा है, नाक से पानी भी आ रहा है, ठीक है, लेकिन इसको मैं हटा दूंगा। इसको हटाने के सिर्फ एक ही मकसद है कि हमारा ये जो बकरा है इसके ऊपर हल्की फुल्की धूप लगे तो इसकी जो नज़ला ज़ुकाम है वो भी ख़त्म हो जाए। सिरप इसको ज़्यादा दूंगा ताकि ये बिल्कुल ठीक हो जाए। बाकी माशाल्लाह बकरी हमारी बिल्कुल ठीक है, खाने पीने में माशाल्लाह अच्छी है। दूध काफ़ी कम कर दिया इसने, कोई बात नहीं, ठीक है, अभी हमें दूध की ज़रूरत भी नहीं है, अल्लाह करे क्रॉस हो जाए, ना हुई तो गाँव में बकरे बहुत हैं दोस्तों, वहाँ पर जब भी खेती बाड़ी होती है मतलब गन्ना मकई जो काटते हैं उसके बाद बकरियाँ खुली होती हैं, तो किसी न किसी बकरे से क्रॉस हो ही जाएगी। तो हमें फर्स्ट में ना सिर्फ बकरियाँ चाहिए जो ज़्यादा हों, बच्चे ज़्यादा हों, बाकी बाद में देखा जाएगा। आप सब ने मेरे बकरे के लिए दुआ करनी है। खरगोश मर गया एक, जो चला गया सो चला गया, ठीक है, लेकिन इस बकरे के लिए दुआ करनी है। देख लें सर झुका के खड़ा है, ठीक है, अचानक इसको कुछ हो गया। सिर्फ मैंने रात को रोटी डालडा ये 2 चीज़ें दी हैं। डालडा इसीलिए दी है, आपको पता है बकरियों मेरी जो बकरियाँ इनकी खुराक बिल्कुल अच्छी नहीं है, थोड़ा बहुत जो प्लाट के अंदर कचरा वगैरह होता है वही खाते हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं खाते और इनको कुछ नहीं मिलता। तो बकरे का इलाज करने का तरीका मैंने आपको बता दिया, ये सिरप आप दे दें। दूसरा आप कोशिश करें अजवाइन लाजमी दें, ठीक है, मौसम के लिहाज से ना जिस तरह मौसम चेंज होता है तो अजवाइन ऐसी चीज़ है, पेट में दर्द, हाजमा, कीड़े, फिर ये सर्दी से भी बकरियों को बचाती है, ठीक है, ये चीज़ें आपने देनी है। और दूसरा बकरियों को कोशिश करें, अभी कुर्बानी करीब है तो गुड़ वाला जो पानी है, गुड़ वाला पानी या चीनी का जो शीरा बना के दे देंगे ना आप, उससे इंशाल्लाह आपकी बकरियां बहुत हेल्दी और एक्टिव होंगी। हमारा ये जो थोड़ा बहुत टेंट रहता है दोस्तों, इसको भी खोलना पड़ेगा, उसकी वजह ये है ये वैसे ही बांधे हुए हैं, इनका हमें कोई फ़ायदा नहीं है। अब देख लें इसको हिचकियाँ लग रही हैं, क्यों लग रही हैं कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दुआ में आपने याद रखना है, मेरे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है और मेरे बकरे के लिए दुआ करनी है। पुरानी वीडियो आपने लाजमी देखनी है, प्ले लिस्ट में डाल के छोड़ दें। यूट्यूब पर मुझे आप सबकी सपोर्ट चाहिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।